सभी को प्रेज लॉर्ड जय मसीह की। सभी को प्रेज लॉर्ड जय मसीह की। परमेश्वर की उपस्थिति में, भयंकर उपस्थिति में, परमेश्वर के साथ आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। स्वागत है एक बड़ी पावरफुल भविष्यवाणी में। स्वागत है एक दुगनी अभिषेक के साथ, दुगने मत्स्य के साथ आप सभी का स्वागत है। स्वागत है परमेश्वर के उस बंधन को तोड़ने वाले अभिषेक के साथ आप सभी का स्वागत है। आइए प्रार्थना करें। धन्यवाद करते हैं पिता। मैं एक्साइटेड हूँ, मैं आग से भरा हूँ क्योंकि आपने भरा है, और जितने लोग सुनेंगे आज वो आज़ाद होंगे यीशु मसीह के नाम में। पिता ये तेरा बड़ा है पिता परमेश्वर, आज वो वचन जब लगेगा तो आज हमारे सारे बंधन टूटेंगे यीशु मसीह के नाम में। हम आज़ाद होंगे यीशु के सामर्थ्य में। मैं आपका धन्यवाद करता हूँ यीशु मसीह के नाम से, आमीन। आज बहुत कुछ बोलने पर है। जब ये आप वीडियो देख रहे हो, मेरे जितना ये वीडियो है नाइट प्रेयर के बाद की, परमेश्वर ने मुझे आवाज़ दी। जब मैं प्रार्थना में बैठा था तो परमेश्वर बहुत सारी बातें मुझे बताई। आज 300 नाम वाले के बारे में परमेश्वर ने क्या बताया है और कुछ कहना चाहता हूँ। जब आपने सुना 300 नाम तो आपको लगा होगा फिर से 1000 पे बोने या फिर से कुछ बोना है, लेकिन इस बार ऐसा कुछ नहीं है। इस बार ऐसा कुछ नहीं है। आपको लगा है ऐसा, है ना, फिर से भाई बोलेंगे कि 1000 रुपये का बीज बोलो या ये बोलो, नहीं बोलना। आज परमेश्वर ने जो बोला है मैं वही बताना आया हूँ। ये 300 नाम वो नाम है जो खुदा ने मुझे स्वर्ग से दिए, लेकिन ये नाम की भविष्यवाणी में पहले कर चुका हूँ। जब मैं नाइट प्रेयर के बाद बैठा था रात में, और परमेश्वर मुझे आत्मा में अपने चलन पे ले गया और मुझे आवाज़ दी, देख वो 300 नाम जो मैंने तुझे दिए थे, जिसको तो बयान कर चुका है, वो 300 नाम फिर से ले ले। मैंने वही क्लिप 300 नाम की इस पे ऐड कर रखी है। वो नाम पहले आपको दिखाई जाएंगे, बुलाए जाएंगे, लेकिन भविष्यवाणी ये अभी की है यीशु के सामर्थ्य नाम में, आमीन। क्योंकि बीते दिनों से जो परमेश्वर ने हमसे बात करी, बीते दिनों से जो परमेश्वर हमें बचाया, और उसके बाद जो हमें आज़ाद किया हर परीक्षा से, और इस घड़ी में जब परमेश्वर के दांत के साथ आप कंधे से कंधा मिलाकर चले, तो ये ब्लेसिंग आप आपके परिवार के यीशु मसीह के नाम में राजा तेरा धन्यवाद करते हैं। क्योंकि इतना अभिषेक, इतना एक्साइटेड हूँ। नाइट प्रेयर के बाद जब मैं खुदा में बैठा तो खुदा ने मुझसे वचन से बात करी, और एक वचन ऐसा दिया कि बेटा ये वचन ले और खोल दे आज सारे रास्ते। परमेश्वर मुझे वचन से बात करी, और इसलिए ऑन द स्पॉट मुंबई से उसी होटल में जहाँ मैं 2 नाइट प्रेयर करती, एक दूसरे होटल में की थी, 2 यहाँ करी। उसके बाद का जो सामर्थ्य है वो आप पे रिलीज होगा यीशु मसीह के नाम में। मैं कहता हूँ नाचोगे यीशु का सामर्थ्य नाम है। यीशु चंगाई सभा मिनिस्ट्री प्रॉफिट राजमन चैनल पे आप सभी का स्वागत है। जरा ध्यान से सुनना मेरी बात। इस चैनल का हिस्सा वही बने जो ईमानदारी से, जो वफादारी से परमेश्वर के साथ चलना चाहता हो, यानी चलना चाहता हो, रुकावट आ रही है, दूर हो गई यीशु मसीह के नाम में। जो प्रातः वचन में बढ़ना चाहता हो, आज नहीं बढ़ पा रहे लेकिन बढ़ना चाहता हो, आइए स्वागत है आपका। रुकावट आ रही है। जब मैं परमेश्वर वहाँ बैठा था तो परमेश्वर बहुत सारी बात, देखो मैं ऐसे ही नहीं, ऐसे बैठता हूँ, है ना। परमेश्वर मुझे पौलुस के पास ले गया और कहा, देख पौलुस जब चलता था, कभी नाव टूट गई, कभी कुछ समस्या आ गई, वो सेवकाई में जितना भी आगे बढ़ेगा, है ना, रुकावट आना लाजमी है, और वही एक रियल सेवकाई है। हालेलुया। दूसरा, जब मैं परमेश्वर बैठा और मैंने प्रभु से कहा, परमेश्वर क्या आप चाहते हो कि मैं ऑफलाइन मिनिस्ट्री करूं या मैं ऑनलाइन में लगा रहूं? मेरे परमेश्वर, जैसे उस कोड़े ने कहा था, तू चाहे मैं शुद्ध कर सकता है, मैं कहा आप चाहो तो मैं करूंगा। मेरे परमेश्वर, आपके परमेश्वर का मैं चाहता हूं तू ऑफलाइन भी करे। हालेलुया। राजा तेरा धन्यवाद करते। आज ये 300 नाम नाचेंगे, गाएंगे, धूम मचेंगे यीशु मसीह के नाम में। अब कहीं से भी हो, अब कहाँ से हो, मुझे जरूर बताना। 2 मिनट का समय देता हूँ मैं आपको। 2 मिनट के अंदर आप बताइए आप कहाँ से मुझे लाइव देख रहे हो, कहाँ से मुझे इस चैनल पे जुड़े हुए हो। अपनी जगह बताइए, और जगह के ब्रैकेट में एग्जैक्ट जगह लिखना। जैसे कि आप गुजरात में हो, गुजरात अहमदाबाद, अब मुंबई में, महाराष्ट्र में मुंबई, पुणे, ऐसे करके जरूर लिखना। मैं 2 मिनट का आपको समय देता हूँ, और जब आप लिख रहे हो उस जगह को परमेश्वर ब्लेस कर रहा है। जिस जगह से आप हो ना, उस जगह को परमेश्वर ब्लेस कर रहा है आपके द्वारा। परमेश्वर उस जगह पे भी भवन खड़ा करेगा यीशु मसीह के नाम में, आमीन। खुदा का धन्यवाद करता हूँ। जहाँ से भी आपने लिखा, वो कोई भी जगह हो, परमेश्वर उसी जगह पे मुझे ले जाए, और मैं ऑन द स्पॉट उसी जगह पे हूँ क्योंकि आप वहाँ पर हो। हालेलुया। और राजा तेरा धन्यवाद करते हैं। थैंक यू जीसस। हालेलुया। मैं वहाँ पर हूँ, और इस समय मैं प्रेजेंट हूँ आपके पास हर जगह। अब मेरी बात ज़रा ध्यान से सुनना। ये 300 नाम इतिहास रचेंगे। ये 300 नाम परमेश्वर की उपस्थिति में जाएंगे, और इस 300 नाम के अंदर अगर वो नाम नहीं है जो लाइव देख रहा है मुझे इस समय, तो निराश ना होना। अगर आपने इस चैनल पे जुड़ गए तो ब्लेसिंग सेम आपके पास जारी यीशु मसीह के नाम है। 300 नाम तो एक बहाना है,
आशीष देने सबको प्रभु ने ठाना है। हालेलुया। और ये आशीष नहीं, ये छुटकारा है, ये वो ब्लेसिंग है जो अभी तक हमें नहीं मिल पा रही थी। हालेलुया। जब मैं खुदा के पास बैठा, खुदा ने कहा जा इस वचन से बात कर। परमेश्वर मुझसे बात करी और वही वचन आपके लिए दिया। देखो, अद्भुत परमेश्वर है हमारा। मैं हमेशा वो गवाही देता हूँ, जो मेरा बैग मिला ना, वो मेरी लाइफ का एक कहते ना, ऐसी गवाही मेरी लाइफ में आती रहती है। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि कितना प्रेमी परमेश्वर जो हमसे कितना प्रेम कर रहा है। इस चलन पे मैंने कहा ना, वही जुड़े जो खुदा से प्रेम करने वाला हो, जो खुदा के करीब है। बेशक आज आप नहीं चल पा रहे, लेकिन आप, मुझे सब्सक्राइबर नहीं चाहिए, मुझे परमेश्वर के प्रेमी बेटा बेटी चाहिए, मुझे परमेश्वर के लोग चाहिए, मुझे परमेश्वर के वो जन चाहिए जो प्यासे हो, जो परमेश्वर के ऊपर से मैं, क्योंकि इस 2025 में परमेश्वर ने, मैंने कहा है, वरदान के साथ साथ मुझे गहराई बात ले चल, डीप ले चल, वचन के गहराई में ले चल। हालेलुया। और यकीनन आप और आपके परिवार छुटकारा पाएंगे यीशु मसीह के नाम में। देखो, इस चैनल पर परमेश्वर 2 लाख लोग कंप्लीट करे, ये एक अद्भुत है मेरे लिए और आपके लिए। लेकिन आने टाइम में मैंने कहा 3 महीने के अंदर आप हर चैनल पे एक हाईएस्ट देखोगे यीशु मसीह के नाम में। परमेश्वर ग्रोथ करेगा यीशु मसीह। मैं घोषणा करता हूँ खुदा का दास बेटा होने के नाते, और आपको भी परमेश्वर ब्लेस करे यीशु मसीह के नाम में। अब ये 300 नाम क्या बोला परमेश्वर ने? ये वो नाम है जो खुदा के दास के साथ कंधे के साथ चले, और नहीं भी चले तो आपको फैसला करना है। आपको फैसला करना है कि परमेश्वर हम तेरे साथ चलेंगे। देखो, मैं आज हूँ कल नहीं ना। कोई भी दास, कोई भी भविष्यवक्ता, कोई भी इंसान युगानुग नहीं है, लेकिन मेरा और आपका वचन, परमेश्वर का जो वचन है वो परमेश्वर है, वो युगानुग है। हालेलुया। मैं नहीं कहता आप मुझ पे विश्वास करो, मैं कहता हूँ खुदा पे विश्वास करो, मैं कहता हूँ खुदा के वचन पे विश्वास करो। लेकिन अगर आप जुड़े हुए हो तो ईमानदारी से स्टैंड लेना है आपको कि मैं परमेश्वर के साथ, परमेश्वर के इस दास के साथ हूँ। अगर आपका मन ठुकता है, आपका मन एग्री करता है, और आपको लगता है नहीं ये मिनिस्ट्री ऐसी है, या कुछ भी लगता है, आप छोड़ के जा सकते हो। मुझे कोई टेंशन नहीं। इस चैनल पे 2 लाख हो चाहे 2 लोग हो, सेवा वही करूंगा जो खुदा ने कहा है। आमीन। दूसरा, आपको नेगेटिव पॉजिटिव बोलना है। और परमेश्वर का ये 300 लोग की जो भविष्यवाणी, नाम की जो भविष्यवाणी है, इसमें से वो लोग हैं जो स्टैंड लेंगे इस मिनिस्ट्री को आगे बढ़ाने के लिए। परमेश्वर आपको आशीष करेगा। मैंने कहा आपको बीज नहीं बोना है, आपको बीज नहीं बोना है, आपको इस लाइव पर आपको ऑफरिंग नहीं देना है, आपको स्टैंड लेना है। आपको स्टैंड लेना है और आपको सपोर्ट करनी है, जैसे आप प्रार्थना की करते आए हो। प्रार्थना की सपोर्ट बंधन तोड़ती है। हालेलुया। आपको कहना, हाँ भाई, हम आपके लिए महीने में एक बार उपवास, महीने में एक बार नाइट प्रेयर करेंगे, क्योंकि जब कलीसिया लो लगे प्रार्थना करती है ना, बंधन टूटते हैं यीशु मसीह के नाम में, और परमेश्वर दास हाई लेवल पे जाता है यीशु मसीह के नाम में। हालेलुया। और जब परमेश्वर दास हाई लेवल पे जा रहा है, मिनिस्ट्री हाई लेवल पे जा रही है, तो कलीसिया अपने आप तृप्त होगी यीशु मसीह के नाम में। आमीन। दूसरा, जो 300 नाम वाले, वो प्रार्थना के साथ सपोर्ट करेंगे। सपोर्ट, मैंने ऑफरिंग दान नहीं बोला है। सपोर्ट चाहे 1 रुपये की हो, चाहे कितने की भी हो। सपोर्ट का मतलब, हाँ भाई, हम इस मिनिस्ट्री में आपका आने जाने की सपोर्ट करेंगे प्रार्थना के साथ। देखो, प्रार्थना के साथ करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन प्रार्थना के साथ कर्म भी करेंगे इस 300 नाम वाले, कि हाँ हम ये बो रहे हैं, यानी कि हम इस सपोर्ट करें। देखो, बोना अलग चीज़ है। मैंने कहा ऑफरिंग दान नहीं है, ये है, इसमें कोई डिमांड नहीं है। मैंने कहा इस पर इस बार नया है, परमेश्वर ने कहा है आपका मन ठुकता है, आपका मन एग्री करता है, परमेश्वर से बात करेगा। जब भी 300 के 300 नाम वाले हो, चाहे वो 1 हो या नहीं भी, मुझे कोई टेंशन नहीं। अगर आपको लगता है कि नहीं, हमें इस मिनिस्ट्री की सपोर्ट करेंगे, हमें स्टैंड लेना चाहिए कि हम इस मिनिस्ट्री सपोर्ट करेंगे, हमारे पास जो है हम उससे सपोर्ट करेंगे। प्रार्थना तो है ही, है ना, लेकिन जो भी हमारे पास है, ताकि भाई का आना जाना नहीं रुके, वो तो रुकेगा ही नहीं, वो तो परमेश्वर ने कह दिया मुझे आज। हालेलुया। लेकिन आप, परमेश्वर देखेगा कि कौन इस मिनिस्ट्री में ईमानदारी स्टैंड ले रहा है। स्टैंड लेना है कि हाँ, मुझे हर महीने इतना देना है तो देना है। इस मिनिस्ट्री में दशमांश कही जा रहा है, ऑफरिंग कही जा रही है, लेकिन मुझे तो इस मिनिस्ट्री में भाई के लिए, परमेश्वर दास के लिए, भविष्यवक्ता के लिए ये सपोर्ट करनी है। आप लड़की हो, लड़का हो, स्टूडेंट कोई भी हो, ये आज 300 नाम वाले के, क्योंकि 300 नाम वाले परमेश्वर दिए हैं मुझे। हालेलुया। प्रार्थना के साथ साथ सपोर्टर चाहिए। क्या आप सपोर्ट के लिए तैयार हो? क्या आप स्टैंड लेने तैयार हो? देखो, हाँ बोलोगे अगर, तो सोच समझ के हाँ बोलना। हाँ बोलने का मतलब परमेश्वर में वाचा बांधना, और आपको करना ही है। आपकी मर्जी है, यहाँ पे कोई डिमांड नहीं है कि आपको बोना ही है, आपको देना ही है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है इस बार, है ना। बस ये है कि आपको स्टैंड लेना है। मुझे स्टैंड वाले लोग चाहिए। लगे शैतान को भी, परमेश्वर तो है मेरे साथ, कि नहीं, इसके पास अब पर्जा भी है जो परमेश्वर, और ये आगे बढ़ने वाले। हालेलुया। राजा तेरा धन्यवाद करते। आइए स्टैंड लीजिए, और ये मेरी बोझ से नहीं, मेरी बात से नहीं, है ना, सिर्फ आप और परमेश्वर की मर्जी से। अगर चाहते हो स्टैंड लेना तो स्वागत है आप सभी का। आइए वचन में जाके प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद
करते पिता, जैसा आपने बोला तेरे दास ने बोला, मैं आपको धन्यवाद करता हूँ सारी बातों के लिए, यीशु मसीह के नाम से आमीन। वचन दिया परमेश्वर मुझे, जो मैंने बात करी आज मत्ती 18 उसका 18, जैसे मैंने वचन खोला परमेश्वर मुझे हाँ ले गया और वचन मेरे आंखों के सामने था और प्रभु ने कहा देख क्या लिखा है, रोकना और अवसर देना, रोकना और अवसर देना। हालेलुया। यहाँ लिखा है मैं तुमसे सच कहता हूँ, यीशु मसीह कह रहे मैं तुमसे सच कहता हूँ, जो कुछ तुम पृथ्वी पे बांधोगे वह स्वर्ग में बंधेगा, जो कुछ तुम पृथ्वी पे बांधोगे। आज हम बांधेंगे मिलकर शैतान की शक्तियों को, कर्जे की आत्मा को, बीमारी की आत्मा को, वो बंध गई है वहां पर। हालेलुया। राजा तेरा धन्यवाद करते हैं। यहाँ लिखा है मैं तुमसे सच कहता हूं कि जो कुछ तुम पृथ्वी पर बांधोगे वह स्वर्ग में बंधेगा और जो कुछ तुम पृथ्वी पर खोलोगे वह स्वर्ग में खुलेगा। आज खुलेगा यीशु मसीह में, खोलेंगे हम स्पिरिचुअल लाइफ, प्रार्थना में आगे बढ़ना, है ना, नौकरी, जो भी हमारी आशीष है जो बंदी उसे खोलेंगे यीशु मसीह के नाम में, और वो खुली, गारंटेड खुलेगी। पृथ्वी पर खोलोगे तो स्वर्ग में खुलेगी। फिर मैं तुमसे कहता हूं यदि तुम में दो जन पृथ्वी पर किसी बात के लिए एक मन होकर प्रार्थना करें, आज मैं और आप एक मन हो जाएंगे तो वह मेरे पिता की ओर से जो स्वर्ग में है उसके लिए हो जाएगी, क्योंकि जहां दो या तीन मेरे नाम से इकट्ठे होते हैं वहां मैं उनके बीच में होता हूं। आपका विश्वास है परमेश्वर हमारे बीच में है? आपका विश्वास है परमेश्वर हमारे बीच में है? आपका विश्वास है परमेश्वर हमारे बीच में है? वो आपके घर में है, मेरे पास है इस समय? अगर विश्वास है तो आमीन, इस बार रुकेगा नहीं और ब्लेसिंग परमेश्वर देना बंद नहीं करेंगे। आमीन। परमेश्वर ने कहा बांध दो, आज हम बांधेंगे, मिलकर बांधेंगे। परमेश्वर ने खोलो, ये शक्ति हमें और आपको दे रखी है। यीशु मसीह ने हमें और आपको कहा, यीशु मसीह ने कहा मैं खोलूंगा, उन्होंने कहा तुम खोलो और खुलेगी यीशु मसीह के नाम में। आज आज और आज खुलेंगे हमारे काम यीशु मसीह के नाम में, हर एक खुलेंगे यीशु मसीह के नाम में और बंधेंगे शैतान की शक्तियाँ यीशु के सामर्थ्य में। एग्री करते हो? एग्री करते हो? एग्री करते हो? तो आइए प्रार्थना करेंगे। लेकिन प्रार्थना से पहले वो 300 नाम बताऊंगा, उसके लास्ट में मैं प्रार्थना करूंगा। 300 नाम की भविष्यवाणियां ये है, तो तेरी ओर से बोलो यीशु मसीह के नाम से आमीन। मैं एक एक करके बोलूंगा और आप लिखना, नोट करना और परमेश्वर की हजूरी में आपका स्वागत है। ठीक है, शुरुआत करते हैं इन 300 नाम के डिक्लेयर की। पहले नाम से स्टार्ट कर रहा हूं, आराधना, आराधना। दूसरा अभा, अब मैं बोलता जाऊंगा, आप नोट कर जाओ। फिर से बोलता हूं, आराधना, अभा, अभिजीत, अभिषेक, अजय, अजीत, अल्पना, अमन, अलवीना, अमर, अमानत, एंजल, अनिल, अनीता, बबीता, बद्री, बाला, बरखा, बीना, भगवती, भारती, भावना, बिट्टू, भूमि, बंटी, चांदनी, छाया, चंदन, डेजी, दिनेश, डेविड, दीपक, दीपिका, डैनियल, दीपा, दीप्ति, दिव्या, डोली, दिया, दीपमाला, एलिजाबेथ, इंद्रजीत, ईवा, एस्थर, इजहाक, फाल्गुनी, फाल्गुनी, फ्लोरा, फ्रांसिस, गौरी, गंभीर, गरिमा, गौरव, गायत्री, गीता, गीता, जॉर्ज, गिरजा, गोल्डी, कोविन, क्रेसी, गुलशन, गुंजन, गुरप्रीत, ग्लोरी, क्रेस। ओ परमेश्वर तेरा धन्यवाद हो, तेरा धन्यवाद हो, तेरा धन्यवाद हो। हैरिस, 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 हैप्पी, हरदीप, हरी, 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 और उसके बाद है हरीश, हरी अलग है, हरीश अलग है। हरीश, हरपित, हर्षा, हर्षिता, हीना, हेलन, हीमा, हेमलता, हिमांशु, हितेश, इंदर, इंदु, ईशा, ईश्वर, जैकलीन, जैक्सन, जगदीश, जय, जेम्स, जैस्मीन, जॉनसन, जतीन, जया, जयश्री, जयंती, जयवंत, जीवन, जैनी, जितेंद्र, जिया, जॉन, जॉर्डन, जोशविन, जोसुआ, जोए, जोजफ, जूली, जूही, ज्योति, ज्योति, कल्पना, कंचन, कमल, कोमल, कामनी, कमलेश, कांता, करण, करीना, खुशी, खुशबू, करुणा, कविता, किरण, केरल, कीर्ति, किशोर, कृष्णा, करिश्मा, क्रिस्टीना, कुलदीप,
कुमकुम, कुणाल, कुसुम, कुलकर्णी, ललिता, लक्ष्मी, लता, लवनीना, लीला, लीजा, लिली, लॉरेंस, मधु, मधुबाला, माधुरी, महावीर, महेंद्र, महेश, महिमा, माला, मालती, ममता, मंदग्रानी, मंद और मंदग्राकिनी। उसके बाद मनदीप, मंगल, मनी, मनीषा, मंजीत, मंजू, मनोज, मानती, मार्गेट, मारिया, मैरी, मरियम, मार्था, माथुर, माया, मीना, मीनाक्षी, मीनू, मीरा, मेघराज, माइकल, मिलन, मिल्की, मीटा, मिथुन, मोहन, मोहनी, मोना, मोनिका, मुकेश, मूर्ति, मुस्कान, नर्मिता, नैन्सी, नंदनी, नरेंद्र, नूतन, निर्मल, नीना, नीलम, नीता, नीतू, नेहा, नेल्सन, नियोल, नेल्सन ही नैन है, नैल, नैन, NEIL, नैन, और नियोल, निकी, निधि, नीलेश, नीलू, निर्मला, निशा, नितिन, ऑलिव, ओमकार, प्रिंस, पल्लवी, पंकज, पंकज, प्रकाश, पारुल, पारुल, पॉल, पवन, फिलिप, पिंकी, पूजा, पूनम, प्रभा, प्रमोद, प्रताप, प्रीति, प्रिया, प्रियंका, प्रतिभा, पम्मी, पुष्पा, पायल, रानी, रचना, राधिका, रूथ, राहुल, राखी, रेखा, रीटा, सचिन, शालू, सारा, सारिता, शालिनी, शीतल, शिल्पा, श्वेता, स्नेहा, सोफिया, सुधा, सुनील, सुनीता, टीना, तनुजा, तरुण, टेरेजा, ट्विंकल, उदय, उमा, उमेश, उर्मिला, उर्वशी, उषा, वैशाली, वैष्णवी, वंदना, विनीता, विनीत, वर्षा, वरुण, वीना, विक्की, विजय, विक्रम, विशाल, विनय, विमला, विलास, विनोद, वीरेंद्र, यशपाल, जरीना, सीता, पीटर, इब्राहिम, चेतना, यश, राजकुमार, सोलोमन, आलिया, रवि, मैथ्यू, पॉलुस, सोनिया, सोनाक्षी, अक्षय, अंकुर, विजेंदर, सूरज, सनी, रोहित, सपना, रॉबिन, विक्टर। ये 300 नाम बोले हैं, बाकी मैं लिखने की कोशिश करूंगा ताकि आपको वीडियो की लास्ट में आपको सब कुछ मिले। मेरे अजीज, तो 300 नाम है जो खुदा ने स्वर्ग से पूरे रात में लिखा है, पूरे रात भर लिखे मैंने। ये 1 घंटे काम नहीं, पूरी रात में बैठकर परमेश्वर की हजूरी में उसके बाद प्रार्थना कर करके ब्लेस किया है। मैं फिर से कहता हूँ, ये नाम बहुत अद्भुत है, इतिहास रचेंगे। और खुदा का धन्यवाद करता हूँ कि परमेश्वर ने इन नामों के ऊपर अपना हाथ रख दिया है, और जो संकट इन नामों के ऊपर था परमेश्वर ने उसे टाल दिया है, उसे हटा दिया है, और जो जो इनके पास नहीं था वो सब परमेश्वर देगा। मैंने कहा, मिनिस्ट्री से लेकर आपकी डॉक्टरी, आपकी वकील, आपका डिप्लोमा, वीज़ा, आत्मिक लाइफ, सब कुछ मिलेगा। और जितने भी ये संकट में थे ये सब जाते रहे। अगर विश्वास करते हो ना, तभी आप आगे बढ़ना, क्योंकि परमेश्वर जो कहता है वो करके दिखाता है। मैंने ब्लेस करूंगा और एक साथ प्रार्थना करूंगा, तो आइए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद करते पिता, मैं सब पे लेहन करता हूँ। वो लेहन जो तूने मुझसे करवाया है हर जगह, वो लेहन जिसपे लेहन होता है वो जगह हिल जाती है। वो अनॉइंटिंग जो हैवी है पिता, जिनके नाम को मैं रख रहा हूँ वो अभी हिल रहे, कब कब आ रहे हैं। जिनके नाम बोले गए हैं पिता, वो आनंद से उछल गए हैं, वो नाच रहे, कूद रहे, यीशु मसीह के नाम में बड़े लेवल के चुने गए हैं, उनका जीवन बचाया गया है, वो सेम नहीं जाएंगे। आज यीशु मसीह के नाम में मैं डिक्लेयर करता हूँ, अभी से उनकी बीमारी, गरीबी, परेशानी, लाचारी, दुष्ट आत्मा सब जाती रही, जाती रही, जाती रही, जाती रही, जाती रही। होली गॉस्ट फायर इन द नेम ऑफ जीसस पिता। पिता मैं आपको धन्यवाद करता हूँ, मैं आपको धन्यवाद करता हूँ स्वामी, इन द नेम ऑफ जीसस पिता। 300 लोग, ये 300 नहीं पिता, ये फलवंत होंगे, बढ़ेंगे, फलेंगे, फूलेंगे यीशु मसीह के नाम में। और जो ये आगे बढ़ गया, जो दे रहा है राज्य के, जो दे रहा है इंद्र भवन के, ये 300 नाम वाले पिता, मैं अभी से डिक्लेयर करता हूँ उनकी लाइफ में पिता इतना बड़ा मिरेकल होने वाला है जो सोचा नहीं होगा, इतनी बड़ी खुशी आने वाली जो सोची नहीं होगी। मैं अभी से इनको डिक्लेयर करता हूँ और हाथ बढ़ा के इनको आशीषित घोषित करता हूँ। ये 300 नाम वाले इतिहास रचेंगे, इनके जीवन की सारी मुरादें पूरी होगी, मैं डिक्लेयर करता हूँ। और ऐसा हो गया, मैं विश्वास करता हूँ यीशु मसीह के नाम से। आमीन, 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 आमीन। मेरे जब मैं प्रार्थना कर रहा हूँ लेहन, मैं विश्वास करता हूँ जिनके नाम पे लेहन रखा है वो हिल गए होंगे, वो गिर गए होंगे, उन पे अनॉइंटिंग ऑयल आया होगा। आप चेक करना, वो सेम नहीं रहे।
परमेश्वर ने कहा वो सेम नहीं रहे, आप चंगे हो गए, आपको सब कुछ मिल गया, मिरेकल मनी मिल गई, सब कुछ मिल गया जो आपके पास नहीं है। मैंने कहा जो आपके पास नहीं है। और अब प्रेज द लॉर्ड, देखा आपने ये 300 नाम जो परमेश्वर मुझे दिए, ये पहले से लिखे हुए हैं, ये पहले से बोले गए हैं। आपको लगा होगा कि मैं वहाँ बैठ के कैसे बोल रहा हूँ, मैंने पहले ही बोल दिया, लेकिन सिर्फ 300 नाम को आपको देखना है, रिसीव करना है। और अब मैं प्रार्थना करता हूँ कि 300 नाम वाले के अंदर है ना, और परमेश्वर और भी जो देख रहा है इस 300 नाम के अंदर अगर कोई ऐसा इंसान है जो नहीं मैच हुआ, तो आप निराश परेशान ना हो। दूसरा, उसके लिए प्रार्थना करूंगा जो सपोर्टर बन चुका है, हालेलुया राजा। ये 300 नाम के अंदर हर एक नाम वाला भी कोई ऐसा नाम है ना, जो परमेश्वर ने उस सपोर्टर का है, मैं आपको धन्यवाद करता हूँ कि आप लोग निरंतर प्रभु के दास के साथ रहे। तो आइए 300 नाम के लिए, देखो मैंने फिर बोला हूँ, ये 300 नाम परमेश्वर मुझे दिए जो स्वर्ग से है, ये इतिहास रचेंगे, ये आज़ाद होंगे, ब्लेस होंगे, दुगनी आशीष पाएंगे, सब कुछ पूरा होगा, गवाही के साथ आएंगे यीशु मसीह के नाम में। मैं कहा वो नाचेंगे गाएंगे। इस 300 नाम वालों के अंदर कोई ऐसी कंडीशन नहीं बोली परमेश्वर ने कि 1000 दे या 1 रुपया दे, कुछ नहीं ऐसा। फ्री ऑफ कॉस्ट परमेश्वर ने कहा जैसा पाए वैसे दे, है ना। वो परमेश्वर की इच्छा थी जब बोलता था, लेकिन अब प्रभु ने कहा 300 नाम के अंदर कौन ऐसा है जो इस मिनिस्ट्री को स्टैंड कर रहा है, हालेलुया, जो मेरे साथ खड़ा है, जो कह रहा है मैं आपकी सपोर्ट करूंगा, अपनी संपत्ति सपोर्ट करूंगा, अपनी संपत्ति सपोर्ट करूंगी, मैं अपने आप से, अपनी फास्टिंग से, अपने नाइट प्रेयर से, अपने पैसों से, अपने धन से, अपने सोना चांदी से, भाई मैं इस मिनिस्ट्री की सपोर्ट करूंगी। अगर कोई ऐसा है तो मैं उसको दिल से धन्यवाद करता हूँ, हालेलुया। और अगर 300 के 300 ऐसे, तो हाथ उठा के धन्यवाद करता हूँ, हाथ उठा के ब्लेसिंग करता हूँ। और वो 300 नाम जो प्रभु ने दिए वो वही है जो खुदा ने स्वर्ग से दिए। ये वो लोग हैं, आप लोग हो, जो परमेश्वर के दास के साथ मिलकर कंधे से कंधा मिलाकर चलेंगे, और यकीन मानना अद्भुत होने वाला है। आमीन। आइए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद करते हैं हॉली गॉस्ट, हॉली गॉस्ट, हॉली गॉस्ट, हॉली गॉस्ट फायर इन द नेम ऑफ जीसस। और राजा तेरा धन्यवाद करते हैं, ओह प्रभु के प्रभु तेरा धन्यवाद करते हैं। ए बैरी तेरा कोई अधिकार नहीं, एक गरीबी की आत्मा, एक निराशा की आत्मा, ए डिप्रेशन, बीमारी आउट की यीशु मसीह के नाम में हॉली गॉस्ट, हॉली गॉस्ट भर जाओ राइट नाउ, राइट नाउ। ए उल्टी कर निकल यीशु मसीह के नाम में। ए जस्ट आत्मा खिलाई पिलाई कमजोर दुर्बलता की आत्मा निकल यीशु मसीह के नाम में। एक गुस्से की आत्मा निकल यीशु मसीह में। मैं हाथ उठा के ब्लेस करता हूँ यीशु के सामर्थ्य इन लोगों को पिता। हाँ मेरे परमेश्वर 300 लोग जो आपने दिए हैं पिता, इससे ज्यादा भी पिता परमेश्वर वो सब ब्लेस हो यीशु मसीह के नाम में। 300 नाम वाले के साथ साथ जो देख रहे सुन रहे वो ब्लेस है यीशु मसीह के नाम में। उनका आज आगे बढ़ना कोई रोक नहीं सकता। मैं खोलता हूँ सारी चीजें जो तेरी ओर से आती है, चंगाई, छुटकारा, ब्लेसिंग पिता परमेश्वर, खुशियां और आनंद को खोलता हूँ यीशु मसीह के नाम में पिता। संतान की आशीष खोलता हूँ, चंगाई की आशीष खोलता हूँ पिता। मिलकर एक मन होकर खोल रहे पृथ्वी पर वो स्वर्ग से खुल गई, वो आ रही है यीशु मसीह के नाम में। अब मैं बांधता निराशा, परेशानी, दुख, तकलीफ, सुसाइडल आत्मा, हाँ निराशा, क्लेश का आत्मा, व्यभिचार का, अंधकार का आत्मा, मैं बांधता हूँ। वो बन के मैं विश्वास करता हूँ जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं, राजा, ओ राजा, यीशु के सामर्थ्य में भर जाओ आत्मा से, भरो राइट नाउ होली गॉस्ट फायर, होली गॉस्ट फायर इन द नेम ऑफ ओ परमेश्वर। मैं कोई धन्यवाद करता हूँ पिता। ये 300 नाम जो आपने स्वर्ग से दिए, ये वो नाम है पिता, तो पिता परमेश्वर आगे बढ़ने के लिए है। हाँ मेरे जिसको कोई रोक नहीं सकता, इतिहास रखेंगे। मैंने को ब्लेस करता हूँ, ब्लेस। इधर देखो आगे, ओ राजा, भरो यीशु के सामर्थ्य में राइट नाउ फायर इन द नेम ऑफ पिता। हर वो डिप्रेशन का आत्मा, बीमारी, तकलीफ, अंधकार, खिलाई पिला निकल यीशु मसीह के नाम में। मैं इनको ब्लेस घोषित करता हूँ, खोल देता हूँ पिता, एक मन होकर सारी आशीष है पिता। ये आशीष होकर धन्यवाद करता हूँ। हर एक इंसान यहाँ पे गवाही देगा यीशु के सामर्थ्य नाम से, आमीन। यकीनन वो होने वाला है, इससे पहले कभी नहीं हुआ। प्रभु का धन्यवाद करता हूँ, और मुझे खुशी है कि आप लोगों ने यस टाइप करा, परमेश्वर के दास के साथ कंधे से चले और सपोर्टर बने। मैं तहे दिल से खुदा का धन्यवाद करता हूँ। परमेश्वर आपके जीवन में हमेशा मदद करेगा। गॉड ब्लेस यू। जय मसीह की।